ये हश्र तो तेरा होना ही था, घमंड एक दिन तेरा टूटना ही था। अब बैसाखी भी मुबारक हो तुम्हें, बेकसूरों से छीन लिए थे उनके सहारे तुमने। गंगा मैया ने बुलाया है ये कहकर छला था तूने, डुबो ही चुकी थी फिर भी बनारस में बचाया तुझको। सब कुछ है तेरे दिल में मगर मोहब्बत से खाली है। अगर ऐसा न होता तो फिर अपना चमन ही क्यों कर खाली है। एक दिहाई कितनी गिरा गुजरी है वतन अजीज पर, एक पल मानो सदियों से भी लंबा हो। खुशी इतनी मानो एक लंबी बीमारी से निजात मिली है सबको।